अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं? ठीक है। शदीद बारिश हो रही है लाहौर में, तो इंजॉय कर रहे हैं। साथ साथ अभी कार के लिए निकल रहे हैं, वाटर को जा रहे हैं। अभी काफ़ी बारिश है, चांस नहीं है, जा रहे हैं। ज़्यादा तेज़ भी नहीं है, लेकिन ठीक ठाक बारिश है। तो ये लाहौर की सड़कें और साथ बारिश, ये बड़ा एक हसीन इम्तज़ाज हो गया है। तो देखते हैं कि बारिश का तसलसल कितनी देर तक रहता है, कितनी शिद्दत तक होती है। आप किसको दे हो?